क्या तुमने कभी सोचा कि कुछ लोग सोते वक्त खर्राटे क्यों लेते हैं? तो देखो, नॉर्मली जब हम सांस लेते हैं तो हमारी नाक या मुंह से होते हुए गले तक जाती है और फिर विंड पाइप से होकर फेफड़ों तक पहुंचती है। अब होता क्या है कि जब हम जाग रहे होते हैं तब हमारे शरीर की मसल्स अच्छे से काम कर रही होती है, कोई भी मसल पूरी तरह रिलैक्स नहीं होती। लेकिन जैसे हम सोते हैं हमारी मसल्स रिलैक्स होने लगती है और इसमें गले की मसल्स भी शामिल होती है। अब गले की मसल्स रिलैक्स होने की वजह से जिस रास्ते से हवा गुजरती है वो रास्ता थोड़ा सिकुड़ जाता है। फिर जब हवा अंदर बाहर जाती है तो कम जगह होने की वजह से वहाँ दबाव बनता है और इसी दबाव की वजह से गले की रिलैक्स मसल्स वाइब्रेट होने लगती है, यानी यही आवाज हमें खर्राटों के रूप में सुनाई देती है।